कि लड़की आ रही है तो कभी एक गाड़ी आती है और फिर लड़की गिर जाती है और ये लड़का आके स्टॉप कर देता है रिटर्न करके ब्रेक। अब गाड़ी वाले के गेट दरवाजे खुलते हैं, ये फ़ोन चला रहा होता है तो फ़ोन रख देता है और खींच के हैंडल पर रख देता है। तो सीट बेल्ट लगा कर सामने लगा कर के गेट लगा के फिर पीछे और इसके पीछे तो वो डिग्गी खोलते अब ये ना लड़की को अंदर बिठाता है, अंदर का गेट लगा कर लड़की को उठाता है और तरीके से आगे बढ़ाता है और अंदर एक गेट लगा देता है। उसके पहले लॉलीपॉप उस लड़की के अंदर घुसा देता है और पीछे जाके दरवाजा लगा देता है। फिर सामने ले रही सेल्फी करता है और पीछे आता है अपनी जगह पर, फिर Thank you. सब्सक्राइब